साथ साथ अपडेट देते रहेंगे, आपकी साथ साथ आपको हम रास्ता भी बताएंगे कौन सा रास्ता है। ये तो आपको पता है ये अपनी हमारी मरी रोड है जी। मरी रोड से आप फैजाबाद से नीचे उतर गए, ये रोड सीधी है, सीधी जाते जाए मैं आगे से आपको रास्ता बताता हूँ थोड़ी देर बाद। बैग तो आप ये देख सकते हैं, हम जी आगे रास्ते में पहुँच आए हैं। ये है जी बड़ोआ जाने का रास्ता। ये आप बरकऊ जो आपका वो बना हुआ है बाईपास से आपने ऊपर नहीं जाना, ऊपर से भी जाएंगे पर इजी है, लेकिन बाइक्स को ऊपर से जाने नहीं देते, इसीलिए हम नीचे से आए हैं। अगर आप ऊपर से जाएंगे तो आपको और आसान पड़ेगा। बहुत ही प्यारी जगह है जाने की, हम आपको आगे जाके एक्सप्लोर कराते हैं। अभी हम पहुँचे हैं जी बरकऊ मैन बाज़ार। ज़्यादा सफ़र नहीं है, रावलपिंडी से बाइक पे 20 से 25 मिनट की दूरी पे है और बहुत ही प्यारी छोटी सी जगह है, लेकिन बहुत ही प्यारा व्यू है, बहुत ही प्यारी सी जगह है। आप देखेंगे आपका दिल खुश होगा। ये बरकऊ मैन बाज़ार है, यहाँ से आपने सीधा जाना है। आगे हम आपको थोड़ा सा और आगे चल के बताते हैं। ये देखें जी बरकऊ मैन बाज़ार जो है, बिल्कुल मैन जो बाज़ार मशहूर है बरकऊ का, हम उधर पहुँच आए हैं। अभी आगे थोड़ा सा मज़ीद 10-1 मिनट का रास्ता रह गया है, जो कि हम आपको साथ साथ बताएँगे कितना एक रास्ता रह गया है। ये बरकऊ का मैन मशहूर बाज़ार है, जिधर आजकल वीडियो एक वायरल हो रही है कि बरकऊ मैन बाज़ार जिधर वो एक नाई की लड़ाई हो जाती है, जो शीशे टूटे हुए होते हैं, ये वही बाज़ार है। आगे मज़ीद 10 से 15 मिनट का रास्ता रह गया है। हम आपको बताते हैं कि मैन जगह किधर है। फरहान भाई आप पहले गए हुए हैं बड़ोआ, कैसी जगह है भाइयों को थोड़ा बताएंगे आप, साहब आप बताएं। बहुत प्यारी जगह है, लेकिन तो ये है कि जंगल बहुत है, कभी कभी लुटी खड़ी हो जाती है हमारी। क्या शाहपुर है, शाहपुर का नाम तो आपने सुना ही होगा। इधर आपके उसकी जो फयाज़ुल हसन चौहान है PTI के रहनुमा, उनका जिधर ये घर है, तो ये मरकज़ है जी। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं आगे का। ये रोड फिलहाल थोड़ी भी है, तो ठीक कर रहे हैं मेरे ख्याल से, तो इसलिए थोड़ा रोड का इशू है, 1 वे किया हुआ है फिलहाल मैंने, तो बाकी ये रोड ठीक है। अगर आप वहाँ से आते हैं अपना उन्होंने बनाया हुआ है बाईपास, तो वो यहाँ पे उतरता है बाईपास, तो इससे अच्छा आप नीचे से ही आ जाएँ। बाईपास की ये सहूलत है, कोई आपको ट्रैफिक नहीं मिलती, आप सीधे रास्ते से आ जाते हैं। नीचे वाली रोड पे आपको ट्रैफिक थोड़ी ज़्यादा मिलती है, तो बाईपास से आएंगे तब भी ठीक है, अगर नीचे से आएंगे तब भी ठीक है। बस ये आगे चलते हैं, मज़ीद 5-1 मिनट का रास्ता रह गया है, तो हम आपको बताते हैं आगे पहुँचे। ये देखें जी हमारा बहुत प्यारा रोड आगे जी, ये आप वहाँ से आगे आएंगे ना, जब बरकऊ क्रॉस करेंगे, शाहपुर क्रॉस करके आगे फिर ये रोड आएगी। ये आपको यहाँ से सीधी नीचे उतरनी है। एक रोड आगे आएगी, मैं आपको दिखाता हूँ, जाएगी एक मोटरवे की तरफ जाएगी और दूसरी जाएगी जी उसकी तरफ GT रोड की तरफ। आपने मोटरवे पे नहीं जाना, आपने GT रोड पे जाना है। तो बस 1 मिनट आप थोड़ा व्यू एंजॉय करें जब तक हम मोटरवे टोल प्लाजा तक पहुँचे। ये देख सकते हैं आप, ये लिखा हुआ है। इनमें से आपने किसी को भी फॉलो नहीं करना, क्योंकि इन तीनों नाम की जगह से हमारा कोई दूर दूर तक वास्ता भी नहीं है। अगर आप लोअर टोपा वाले बोर्ड को फॉलो करेंगे तो आप GPO से भी आगे चले जाएंगे। ये जी बसर बोर्ड है, बसर पार्क मरी एबटाबाद, ये बोर्ड आपने सीधा आना है। ये है जी आपका मोटरवे है मरी वाला, मोटरवे पे आपने नहीं जाना, ये GT रोड वाला टोल प्लाजा है। आपको पता है हम बाइक वाले हैं, तो हमारे लिए तो टोल टैक्स है नहीं, तो आप जब आएंगे तो अपना टोल टैक्स क्लियर करके आगे आना, और मज़ीद हम आपको आगे जाके दिखाते हैं। ये जी हम बड़ोआ एंटर हो गए हैं। अगर बस अब आए हैं तो यहाँ पे अब आपको हल्का फुल्का गर्मी का एहसास बड़ा कम होगा, क्योंकि इधर गर्मी थोड़ी कम हो जाती है। वजह ये है कि इधर हरियाली थोड़ी ज़्यादा है। हमारी पिंडी वाली साइड तो बहुत ही क्या कहते हैं, दरख्त तो कोई बचा ही नहीं है, इसलिए उधर आपको गर्मी बहुत लगती है।
ये जगह जी पिक्चर है जी हमारा बड़ोवा। मैं घर से यहाँ तक टोटल 20 से 25 मिनट लगते हैं। अगर आप कहीं दूर वगैरह से आ रहे हो तो फिर आपका नहीं पता हमारा जब मूड करता है वो उठा वो भी नहीं होती, हम आ जाते होते हैं। ये हम आगे आ गए जी छतर पार्क की तरफ। नाम सुना होगा आपने छतर पार्क का, बड़ा मशहूर पार्क है बड़ोवा वाली साइड का। ये सबसे पुराना और सबसे मशहूर पार्क यही है यहाँ का। उसके बाद अभी बहुत आ गए हैं सोलो ये वो दूसरा तीसरा, और सबसे जो मशहूर था वो छतर पार्क था। रेस्टोरेंट वगैरह आएंगे आगे, अगर आपका दिल करे यहाँ से चाय शाय पी लेना। रोटी शोटी इधर नहीं खाना, ये बंदे का ऑपरेशन कर देते हैं। बड़ी के लोग हैं, आपको पता ही होगा। अब्बासी हमारे भाई हैं, अब्बासी बहुत अच्छे बंदे होते हैं अब्बासी। मैं आपको बता रहा था अब्बासी सारे हमारे भाई हैं, पर ये जो होटल होते हैं ये आउटसाइडर्स के लोगों के होटल होते हैं। ये बाहर से लोग आके इधर होटल बना के जी लोगों को लूटते हैं, तो ये वो करते हैं। बाकी जो इधर के मुकामी लोग हैं वो तो माशाल्लाह से बहुत अच्छे हैं। वो सामने जी छतर पार्क का इधर से बिल्कुल बस हल्का सा आगे जाना है, इतना आगे नहीं जाना। आप तकरीबन हमारा टोटल रास्ता रह गया 2 से 2.5 मिनट का। तो हम आपको जहाँ से मेन जगह से अंदर जाना है वो जगह अब हम आपको दिखाएंगे आगे जाके। यहाँ तो बिल्कुल थोड़ा सा रास्ता रह गया, बिल्कुल थोड़ा सा रास्ता रह गया। अभी हम आपको मज़ीद 1 मिनट के अंदर बताते हैं जी हमने कहाँ से एंटर होना है। जी छतर पार्क की मैं आपको क्या था वही है जी छतर पार्क, बड़ा ही मशहूर पार्क है ये। किसी तारुफ का मुताज तो नहीं है, लेकिन इधर कहा जाता है कि कुंडी बहुत होती है, इसलिए सारे जो इधर के मुकामी लोग हैं वो शहरियों को देख के खशबो करते करते ऊपर आ जाते होते हैं। ये देखिए जी मस्जिद ज़ेर तमीर है, इतनी मस्जिद है कि कोई इस मस्जिद का जोड़ नहीं है। माशाल्लाह से बनाने वाले ने बहुत खूबसूरत मस्जिद बनवाई है यहाँ पे। आपको पता है इलाका भी माशाल्लाह से बहुत अच्छा इलाका है ये बड़ोवा। इसका नाम इधर पेट्रोल ये है कि आपको थोड़ा बहुत महंगा मिलेगा। अगर आपको जेन्युइन रेट है 295 रुपये, यहाँ से आपको मिलेगा 310 रुपये या 315 रुपये पर लीटर मिलेगा पेट्रोल। इसलिए आप अपना टैंक फुल करवा के ही आए वहाँ से। फिर मैंने आपको बताया यहाँ पे 3 भाई कहते होते हैं कि छिल्लड़ नाम सुना होगा आपने। इधर वहीं छिल्लड़ों के पास दूसरी एक साउंड बैठी हुई है। बस मज़ीद 1 मिनट का रास्ता है, मैं आपको बताता हूँ, हमारे साथ व्लॉग में रहिएगा। एक बात कह रहे हैं, हम ऑन रिकॉर्ड करना चाहते हैं, हमें ऐसे यकीन नहीं आ रहा। बोले जी अब्दा भाई ये यहाँ से अंदर होना है जी, ये का बोर्ड है जी, यहाँ से आपने अंदर होना है। ये हमारी ब्रेकें थोड़ी फेल है तो हम थोड़े से आगे आ गए हैं, बट आपने यहाँ से इंटर होना है। हम वापस ये देख लें मोड़ हैं, बच्चे आगे उतराइए होंगे बहुत। दूसरी तरफ से लिखा हुआ है इधर बड़ोवा, तो हम यहाँ से अभी इंटर हो चुके हैं बड़ोवा मैन बाज़ार मार्केट में हम। ये जी बिल्कुल छोटी सी लिटल इस मार्केट है। तो इस मार्केट को आप जो ही क्रॉस करेंगे ना आगे फिर मज़ीद 2.5 से 3 मिनट का रास्ता है। माशाल्लाह जी आपको पता होगा हमारी पाक आदमी माशाल्लाह से उनका जिधर दिल करता है ये देख लें आप जी। ये कोठी बनी हुई है जी एक फौजी की, ये अंदर सारा जो है ना पीछे सोसाइटियाँ जी आर्मी वालों की। हमारी पाक आर्मी का जिधर दिल करता है, पूरा मुल्क ही उनका कुर्बान है जी, उनके मुल्क हमारा। जिधर दिल करता है तो दीवार लगा देते हैं जी माशाल्लाह से। ये पूरा समझे 45% बड़ोवा उन्होंने अपने कब्जे में लिया हुआ है पक्का रोड। तो ये हमारे आफत साहब का कहना है जी, यहाँ से हमारा मोटरसाइकिल नीचे उड़ता हुआ जाएगा। अभी हम आगे देखेंगे जी क्या होता है जी सिस्टम। ये आप जब तक व्यू देखें, हम आपको मिलते हैं आगे जाके। अभी मज़ीद तकरीबन 1 मिनट का रास्ता रह गया है। हमारी ब्रेकें थोड़ी सी फेल हैं तो थोड़ी सी नीचे उतराई हैं। आप मेक श्योर करके आना कि ब्रेक शू वगैरह आपकी सारा सब अच्छा हो, क्योंकि हमारा हाल हुआ तो बिल्कुल आपको गेयरों पे काम करना पड़ेगा।
हम उस टाइम व्लॉग नहीं बनाते होते थे जी। हम एक दिन चले गए हैं जी उधर नूरी वाटरफॉल नहाने गए हैं जी। तो ऐसे ही कोई उतराई आई है जी। मैं ड्राइवर था जी। मैं बहुत हैवी ड्राइवर था, इस वजह से मैंने मारी है सीधा खंबे के अंदर अपनी मोटरसाइकिल मारी है जी। हमारा जो सबसे लास्ट वाला बंदा था वो उसने तो छलांग मार के अपनी जान बचा ली। मैं राफा साहब के गोडे छीलने हुए थे और हमारा बेड़ा गर्क हो गया था। उस टाइम भी हमारी ब्रेक फेल हो गई थी। तो आप जो मोटरसाइकिल लेके आएंगे वो मेक श्योर करना कि उसको सब बचाओ। हमारा तो ये डेली की अब ये रूटीन बन चुकी है गिरना। ये एंटी बी और उनके काम चेक करें जी। गाड़ी क्या ले लिया तो हमारे बीच में ठोकने लगी थी। आंख भी टकेगी भी नहीं है और सर खुरकने टाइम भी नहीं है। यही कुछ आ रहा है जी। ये आप देख रहे जी माशाल्लाह माशाल्लाह। कुदरत चेक करें अल्लाह पाक की कैसी हसीन कुदरत है जी। हमारे बाइक की हालत ये है कि इसको न्यूट्रल लेके जाना पड़ रहा है। ये उतराई आप देख सकते हैं। इधर से हम स्टार्ट लेके गए बाइक, तो बाइक पहले जाएगा हम बाद में जाएंगे। क्यों फरहान भाई ऐसा ही है? इधर देख के बोले ना, ऐसा ही है ना। और कैसी फीलिंग है आज आप नहाने आए हैं बड़ोआ हमारे साथ? नहीं बस ये एक आखिरी लास्ट उतराई है। ये हम आपको थोड़ा पैदल एक्सप्लोर करके बता रहे हैं जी कि कितना एक रास्ता है। जैसा कि आपने देख तो लिखा ही होगा कि वहाँ से जब बड़ोआ वाले बोर्ड से एंटर हो जाओ तो तकरीबन 1 मिनट से ज़्यादा का रास्ता नहीं है। अगर बाइक आपका ठीक हो तो, हमारा बाइक हो तो 5 मिनट 6 मिनट कहीं भी नहीं लग जाते। तो ज़्यादा ये जो आपको सामने वो वाइट वाला बैरियर नज़र आ रहा होगा, बस इसके थोड़ा सा आगे हम बाइक खड़ा करेंगे। सिर्फ 30 सेकंड का पैदल रास्ता है, फिर हम जी पैदल चलेंगे। ये देख लें माशाल्लाह से ऐसे घर पिंडी में भी इन लोगों ने नहीं बनाए हुए जो इन्होंने माशाल्लाह इधर बनाए हुए हैं। अल्लाह नसीब करे ने। बाकी हम अपनी मंजिल को पहुंच गए हैं, ज़्यादा दूर नहीं है हम। ये हम थोड़ा सा पैदल हो गए हैं, इस वजह से वो देखें बाइक हमारा हमसे अल्ट्रा फास्ट है, उसकी ब्रेक्स वगैरह नहीं है, तो ब्रेकों की वजह से हम थोड़े ख्वार हुए हैं। बाकी बिल्कुल आपको मैन पॉइंट पे जाके मैं बता दूँ, क्योंकि इस टाइम में थक गया। ये मैन पॉइंट है जी नहाने की। हम आपको बता दें ये वो सामने जी लड़के बैठे हैं नहा रहे हैं। अभी हम आपको यहाँ से नीचे जाने का रास्ता बताएंगे। तो ये जो पुराना रास्ता था ये तो बंद कर दिया ने, पर ये लड़के वगैरह आ रहे हैं तो हम आपको बताते हैं नीचे जाने का क्लियर रास्ता जी। यहाँ से आपने थोड़ा सा एहतियात से जाना पड़ेगा। मज़े लेने हैं आपने, फिर एहतियात तो करनी पड़ेगी थोड़ी सी। यहाँ से ये रास्ता है जी, आप रास्ता देख लें। ये रास्ता आपको याद रहेगा एक बार उतरते हुए कि आप किसी हाइकिंग ट्रैक पे आ गए पैदल ऑफ रोडिंग करते हुए। आफत साहब लोग 4x4 से ऑफ रोडिंग करते हैं, आफत साहब पैदल ऑफ रोडिंग करते हैं। कुदरत के निज़ाम ही ऐसा है जी। ये हमारे पीछे पीछे कोई और भाई भी व्लॉगिंग कर रहे हैं, आपको आवाज़ तो आ रही होगी, पर आपको पता है जट दा मुकाबला 10 मैनू किथे है। ये जी बस हम मंजिल से थोड़ा सा करीब हैं। बाकी आप ये देखें आए हैं रा अल्लाह की कसम आए हैं। उसने कहा मैं बड़ोबा जाकर रुकेंगे हम। कॉल तो किसी से कराते हैं, मेरे पास बैलेंस ख़त्म हुआ है, पैकेज ख़त्म है। ये देख लें जी बहुत ही प्यारा मंजर है। तो रास्ते बड़े गंदे रास्ते हैं जी। बाकी हम आपको पानी का व्यू कराते हैं। मारना छाल छापर मारना सारे ठंडे वाले बैठ। ये जी आ गए थे बड़ोआ, ये पानी है जी यहाँ का। ये देख लें आप, ये जगह व्यू चेक करें। अरे पानी ज़्यादा डूंगा नहीं है, ये हमारे यहाँ तक आता है, ये यहाँ तक बस, इससे ज़्यादा डूंगा नहीं है। ये फरहान भाई तो बीच में नज़र ही नहीं आते। आफत साहब का गुजारा हो जाता है और मेरा गुजारा हो जाता है। बाकी ये देख लें, ये मेरा फ़ोन वाटर प्रूफ नहीं है, नहीं तो आपको मैं इसके अंदर घुस के दिखाता पानी कितना साफ़ है। व्लॉग अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें और शेयर लाजमी करना। अल्लाह हाफिज़।